दिल्ली में शादियों में 50 से बढ़ा के तक की संख्या अलाउ की थी आ, कि 200 तक लोगों के शामिल होना अलाउ किया गया था आ, उस ऑर्डर को विड्रॉ करने के लिए आज निर्णय लिया गया है कि 200 से वापस 50 लोगों को शादियों में केवल 200 से 50 लोग अलाउड होंगे ना तो लोग मास्क पहन रहे थे ना सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे थे जिसकी वजह से कोरोना बहुत ज़्यादा फैला अगर किसी भी लोकल लेवल पे, छोटे लेवल पे भी अगर कहीं कोई लॉकडाउन लगाना चाहती है तो उसे केंद्र सरकार की परमिशन लेनी पड़ेगी लेकिन अगर ज़रूरत पड़े और सारी कोशिशों के बावजूद भी अगर किसी बाजार में हम देखते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग और का मास्क का पालन नहीं किया जा रहा और वो एरिया एक तरह से लोकल कोरोना हॉटस्पॉट बन सकता है तो उस वहाँ पे बाज़ार को कुछ दिनों के लिए एहतियात के तौर पे बंद करने की इजाज़त दिल्ली सरकार को दी जाए पूरी कोशिश कर रहे हैं डबल एफर्ट्स कर रहे हैं अपने कोरोना की स्थिति को काबू पाने के लिए लेकिन ये तब तक नहीं ठीक हो सकती जब तक हम सब लोग आप जब तक एहतियात नहीं बच पर्दिया की ही कोरोना वायरस बीमारी भी अपने पैर पसार दी नजर आ रही है एक बार फिर तो कोरोना वायरस का डर वाधा नजर आ रहा है ताज़ा खबर है दिल्ली तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने साफ तौर से इस मुद्दे दे उपर केंद्र सरकार नू गुजारिश की कि जिस तरीके नाल दिल्ली दे विच एक बार फिर तो कोरोना वायरस से मामले लगातार वादे नजर आ रहे हैं तो इस मामले की गंभीरता देखते दे हुए ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਤੇ ਇਸੇ ਨੂੰ ਵੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਜੋ ਇੱਕ ਤੈ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਗਿਣਤੀ ਕਿ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ 200 ਗਿਣਤੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਹੀ ਇਸ ਗਿਣਤੀ ਨੂੰ ਘਟਾ ਕੇ 200 ਤੋਂ ਘਟਾ ਕੇ ਫਿਰ ਤੋਂ 50 ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਹੁਣ ਵਧ ਰਹੇ ਹਨ ਉੱਥੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਯਾਨੀ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਮੁੱਖਮੰਤਰੀ

दिल्ली में कोरोना की स्थिति में जब सुधार हुआ था तो दिल्ली सरकार ने केंद्र सरकार के निर्देशों को मद्देनज़र रखते हुए और जो केंद्र सरकार की गाइडलाइंस थी उसके मुताबिक दिल्ली में शादियों में 50 से बढ़ा के तक की संख्या अलाउ की थी कि 200 तक लोगों के शामिल होना अलाउ किया गया था उस ऑर्डर को विड्रॉ करने के लिए आज निर्णय लिया गया है कि 200 से वापस 50 लोगों को शादियों में केवल 200 से 50 लोग अलाउड होंगे और ये निर्णय मैंने एलजी साहब के अप्रूवल के लिए अभी सुबह सुबह भेजा है मैं उम्मीद करता हूं कि उनकी जल्दी अप्रूवल आ जाएगी दूसरा हमने देखा कि कुछ बाज़ारों में दिवाली के समय काफ़ी ज़्यादा ना तो लोग मास्क पहन रहे थे ना सोशल डिस्टेंसिंग कर रहे थे जिसकी वजह से कोरोना बहुत ज़्यादा फैलने कोरोना बहुत ज़्यादा फैला तो आ, आ, एक प्रस्ताव केंद्र सरकार को भेजा जा रहा है कि आ, केंद्र सरकार ने आ, पिछली बार जो गाइडलाइंस जारी किए थे उसमें उन्होंने कहा था कि कोई भी राज्य सरकार अगर किसी भी लोकल लेवल पे छोटे लेवल पे भी अगर कहीं कोई लॉकडाउन लगाना चाहती है तो उसे केंद्र सरकार की परमिशन लेनी पड़ेगी तो एक जनरल प्रस्ताव केंद्र सरकार की अप्रूवल के लिए भेजा जा रहा है कि अगर कहीं पे अब दिवाली खत्म हो गई है हम उम्मीद करते हैं कि बाज़ारों के अंदर जो इतनी ज़्यादा भीड़ थी वो भीड़ कम हो जाएगी और हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी लेकिन अगर ज़रूरत पड़े और सारी कोशिशों के बावजूद भी अगर किसी बाजार में हम देखते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग और का मास्क का पालन नहीं किया जा रहा और वो एरिया एक तरह से लोकल कोरोना हॉटस्पॉट बन सकता है तो उस वहाँ पे बाजार को कुछ दिनों के लिए एहतियात के तौर पे बंद करने की इजाज़त दिल्ली सरकार को दी जाए ऐसा प्रस्ताव अभी केंद्र सरकार को भेजा जा रहा है इसके लिए भी मैंने एलजी साहब की परमिशन के लिए अभी लिख दिया है आ, हम सब लोग आप देख रहे हैं कि किस तरह से सारी सरकारें मिलकर कोरोना की स्थिति को काबू करने की कोशिश कर रही हैं केंद्र सरकार का मैं खास तौर से शुक्रिया अदा करता हूं कि इस कठिन परिस्थिति में केंद्र सरकार ने दिल्ली वालों की मदद की है और सबसे बड़ी मदद है कि जो उन्होंने साढ़े सात सौ आई सी यू बेड्स और जल्द से जल्द बढ़ाने का उन्होंने आश्वासन दिया है इससे सबसे ज़्यादा हमें लाभ होगा क्योंकि इस वक्त बाकी सारी मैं एसेस कर रहा था बाकी सारी बेड्स अभी हैं सफिशेंट हैं कुछ अस्पतालों में जो सबसे बड़े बड़े प्राइवेट अस्पताल हैं उन अस्पतालों को छोड़ दें तो अन्य कई सारे सरकारी अस्पतालों में भी हैं और कई सारे प्राइवेट अस्पतालों में भी बेड्स की स्थिति ठीक थी, ठाक है लेकिन आईसीयू बेड्स कम होते जा रहे थे आईसीयू बेड्स की संख्या लगातार कम होती जा रही थी और मैं इसके लिए केंद्र सरकार ने आगे बढ़ के हमें मैंने एक हफ्ते पहले चिट्ठी भी लिखी थी केंद्र सरकार को कि हमें तुरंत आईसीयू बेड्स चाहिए और केंद्र सरकार ने इसको सकारात्मक तौर पे हमारे को वो किया इसके लिए मैं पर्टिकुलरली शुक्रिया अदा करता हूँ इस वक्त सारी सरकारें केंद्र सरकार दिल्ली सरकार सारी एजेंसीज डीआरडीओ, आर डी सब एम्स वगैरह सब लोग मिलके पूरी कोशिश कर रहे हैं डबल एफर्ट्स कर रहे हैं अपने कोरोना की स्थिति को काबू पाने के लिए लेकिन ये तब तक नहीं ठीक हो सकती जब तक हम सब लोग आप जब तक एहतियात नहीं बरतेंगे मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि आप ये कोई किसी की किसी और के लिए नहीं मांग रहे आप ही के लिए आप ही के स्वास्थ्य के लिए आपकी ज़िंदगी के लिए आपके परिवार के लिए आपसे अपील कर रहे हैं कि मास्क ज़रूर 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 पहनिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ज़रूर ज़रूर कीजिए कई लोगों को लगता है मुझे नहीं नहीं। तो नहीं होगा पड़ोसी को हुआ मुझे नहीं होगा ये किसी को नहीं देखता कोरोना ना गरीब को देखता ना अमीर को देखता ना इसको देखता ना उसको देखता किसी को भी कभी भी हो सकता है और अगर बिगड़ जाए तो ख़तरनाक हो सकता है तो फिर से मैं हाथ जोड़ के सबसे अपील करता हूँ कि आप प्लीज़ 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 प्लीज, सोशल डिस्टेंसिंग की का का पालन कीजिए और मास्क ज़रूर से पहनिए नमस्कार ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਇਤਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹਰ ਮੁੱਦਾ ਹਰ ਖਬਰ ਨਿਰਪੱਖ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਵੋ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਤਾਂ ਹੁਣੇ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਸਾਡਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ YouTube ਤੇ ਅਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਇੰਸਟਾ ਅਤੇ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ ਨਿਰਪੱਖ ਪੋਸਟ ਖਬਰ ਦੀ ਨਿਰਪੱਖ ਆਵਾਜ਼ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ www.nirpakpost.com